दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं उस्ताद ग़ुलाम रसूल। आज का मौजू है गोश्त के लिए बछड़े पालें तो उनको कौन सी खुराक खिलानी पड़ती है और कितना मुनाफा है, उसकी मैं आपको तफसील देता हूँ। और वीडियो शुरू करने से पहले जो नए दोस्त आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक का बटन भी दबाएं। प्यारे दोस्तों, ये जो गोश्त के लिए बछड़े बछड़े पालना है ना, ये बहुत ही एक मुनाफे वाला काम है। जैसा कि मैं आपको ये बताऊं कि अगर आप बछड़ा गोश्त के लिए लेते हैं और 4 महीने अपने यहाँ रखते हैं तो उसको आपने खिलाना क्या है? आपने खिलाना है, अगर आपके यहाँ सब्ज़ चारा हो तो सब्ज़ चारा, और जनाब उसको गंदम का दलिया खिलाना है। गर्मी हो तो सरसों का तेल भी वक्तन फ़वक्तन देना है। और इसके अलावा जनाब आपने जो है उनको डालडा घी भी शाम के वक्त अगर ठंडा मौसम हो तो दे सकते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि आप 4 महीने रखें तो इनका रिज़ल्ट ये होता है, आप अगर 50 से 60 केजी का बछड़ा लेते हैं तो वो मार्केट में आपको तकरीबन जो है 70,000 रुपए में या इससे भी 1-2 हज़ार कम आपको मिल जाएगा। और उस बछड़े को जो है आप 4 महीने जब रखेंगे तो उसको आपने सिर्फ खिलाना है, घास हो तो भैंस और घास का कुतरा मिलाकर, और सुबह शाम पहले जब 50 से 60 केजी के होंगे तो सुबह शाम आपने आधा किलो गंदम का दलिया खिलाना है। उसके बाद उनको देने में जो है कुतरा और भूसे के साथ आपने उनका पेट भरवाना है। सही है जी। और वो जो बछड़े होंगे 4 महीने में कम अज़ कम ये वज़न जो है ट्रिपल के लगभग हो जाता है। जो 50 केजी का या 60 केजी का लेंगे तो वो 2 हिस्से साथ में जो है वज़न मिला लेगा, और आपका जो अखराजात होगा वो तीसरे हिस्से से भी कम होगा। यानी अगर आप बछड़े पालते हैं और 4 महीने उनको पालते हैं तो उसमें से इंशाअल्लाह ताला फ़ी कस बछड़े से आपको बहुत आराम से कम बेश 50,000 रुपया जो है वो आपको बचत मिलती है। लेकिन ये कम अज़ कम है। अगर आप अच्छी केयर करेंगे तो वो जो है वज़न ट्रिपल से भी बढ़ सकते हैं। और दूसरा ये है कि बहुत आसान काम है, इनको छुट्टा भी आप छोड़ सकते हैं। ये मेरा शेड है, अपने ज़ाती मेरे बछड़े हैं जनाब। शेड बड़ा है और अभी मैं ख़रीदो फ़रोख्त शुरू की है। मैं को टोटल 9-10 जानवर लिए हैं। बकाया जो है ये शेड मेरा है, देख लें। फ़िलहाल जो है गर्मी ज़्यादा थी, मैंने अब शुरू की है। और मेरे पास 9 बछड़े हैं और गाय भी 3-4 हैं। और फिर मेरा इरादा है इन बछड़ों को बढ़ाकर अब ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 दिन देर करके इंशाअल्लाह ताला कम बेश 25 से 30 बछड़े डालूँगा। उनमें लेबर की इतनी आसानी है कि वो जो है आपको लेबर का कोई खातिर ख़ां अखराजात नहीं बनता। आप 30 भी रख लें तो एक बंदा काफ़ी है। बेहतर इसका ये है कि घास की आपको कमी हो तो सैलेज इस्तेमाल करें मकई का, वो सबसे बेहतरीन है। और ये बछड़े आप देखें, मेरे यहाँ इनको आए को अभी जो है 1 महीना के लगभग हुआ है। और ये बछड़ा था, मैंने ख़रीदा था तो ये 55 केजी का था। 1 महीने में ना ये बछड़ा कम अज़ कम 2 मन से ना, यानी 80 केजी से इसका वज़न ज़्यादा हो गया है। ये बैठा है, देखें, ये बैठा है। ये बछड़ा बैठा है जो 40 केजी का, इस टाइम वो 65 पर है। ये बछड़ा है, ये बछड़ा तकरीबन जो है 80 केजी के अंदर अंदर साथ में है। वो बछड़ा बैठा है वो कम बेश 80 केजी का है। और ये बछड़ा हो गया, ये कम अज़ कम 90 केजी का हो चुका है। तो ये 1 महीने का रिज़ल्ट है। वो भी बड़े छोटे थे, कम मतलब वज़न और ज़्यादा वज़न वाले थे। तो मैं तो आपको जो है मुकम्मल इनकी तफ़सील देता रहूँगा, चूँकि मैंने ख़ुद ये काम शुरू कर दिया है। और मैं चाहता हूँ कि दोस्तों को अगर सही बताया गया और उनको भी मुनाफा हुआ तो यकीनन नेकी का काम है। और मैं यकीनन नेकी के लिए ये वीडियो बनाता हूँ। बाकी कोई मुझे लालच नहीं, ना ही मुझे कोई आपसे लेन देन है, सिर्फ नेकी के लिए। कोई गरीब बंदा है, इनकी कीमत माकूल होती है। अगर आपके यहाँ अमाउंट कम है तो आप बेशक 40 केजी का लेंगे। 40 का लेंगे तो आपको 45, 46
48,000 रुपए का मिलेगा। अगर आप क्या अमाउंट है तो बेहतर ये है कि आप 50 से 60 केजी का लें, और जिसामत यानी उसमें गोश्त बेशक कम हो, हड्डी अच्छी हो। ये अब देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह 1 महीने में मैं समझता हूँ ये मेरे बछड़े जो हैं औसतन छोटे और बड़े 30-30 केजी से ज़्यादा वज़न बढ़ा चुके हैं। अभी तक खुराक जो है इनकी डेली की फ़ी बछड़ा जो है, पहले तो कम खाते थे, पहले 15 दिन तो सुबह शाम आधा-आधा किलो आधा किलो टोटल पाव-पाव खाते थे। अब आधा-आधा किलो टोटल 20 से 22-22 किलो गंदम खा चुके हैं। बकाया जो है घास और भूसा, इससे पेट भराते हैं। बाकी हाजमे का ध्यान देते हैं, वो अलहदा टॉपिक है, वो मैं आपको किसी दिन बताऊंगा। लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि आप बछड़े पालें, ये बेहतरीन काम है, मुनाफे वाला काम है और आराम तलब काम। ये छुट्टे बैठे हैं। मेरा तो अल्हम्दुलिल्लाह, आपको शेड देखें, ये मेरा शेड है जी। इसका लंबाई ये देखें जी, ये शेड है, लंबाई इसकी 105 फुट है जी। ठीक है, ये एक पोर्शन है दिखा रहा हूँ। दूसरा पोर्शन जो है उस साइड पर, वो भी इसी तरीके से बाहर की तरफ। ये देखें जी, ये बाड़ा लगा हुआ है, आपको नज़र आ रहा होगा। सरिया भी का बाड़ा है और बांस लगे हुए हैं, ताकि बछड़े भी ना निकले और कोई अंदर में जो है कोई ऐसा चीज़ आके खूनखार कोई नुकसान भी ना कर ले। इधर हमारे यहाँ होता है, गिद्दड़ भी होते हैं और कुत्ते भी ऐसे गलत होते हैं। अच्छा, बाहर की तरफ ये मैंने सब्ज़े के लिए दरख्त आपने ख़ुद लगाए हुए हैं। और ये मेरा शेड, एक तो आप विज़िट कर लें। ये बाहर की तरफ से ये एक पोर्शन है, 2 बराबर के पोर्शन हैं जी। सही है जी, ये देखें। तो प्यारे दोस्तों, मेरा काम है आप तक अच्छा मशवरा पहुंचाना। आगे आप कि अगर प्रोग्राम हो तो काम कर सकते हैं। ये शेड देखें जी। तो बहरहाल ये बछड़े मैंने डाल दिए हैं। पहले मेरी चंद मसरूफियात थी, चंद दोस्तों को पता भी है कि मेरे यहाँ मेरे ज़ाती कुछ चंद मसरूफियत थी, मेरे मरीज़ थे कैंसर के, इसलिए जो है मैंने बीच में काम बंद कर दिया था और अब शुरू किया है। और इंशाअल्लाह ताला रोज़ाना कम बेश 2-3 दिन बाद मैं मुकम्मल आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा बछड़ों की। और इसके अलावा आप इस काम में आप चलेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको जो है मैं मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दूंगा। उससे जो है आपको किसी से पूछना नहीं पड़ेगा। सही है जी। तो अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, अगली वीडियो तक। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर।